हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक घरेलू नुस्खा शेयर करने वाला हूं जिससे आपकी पुरानी से पुरानी खांसी 5 दिन के अंदर छूमंतर हो जाएगी, यानी कि जड़ से ख़त्म हो जाएगी। खांसी 2 प्रकार की होती है, सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी। दोनों प्रकार की खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। ये तरीका मेरा नहीं है, ना कोई मैं आयुर्वेदिक तरीका आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। मैं कर रहा हूँ दादी नानी वाली रेसिपी। जब कभी हमें सर्दी जुखाम और खांसी हो जाती थी तो हमें काढ़ा बनाकर दिया करती थीं। वही रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ये काढ़ा सिर्फ 5 चीज़ों से बनाया जाता है जो हमारी किचन में आसानी से मिल जाते हैं। चलिए वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं। एक स्टील का फ्राई पैन लिया है जिसमें मैं 1 गिलास पानी डालूँगा। मैं आपके साथ ऐसी चीज़ें शेयर बिल्कुल नहीं करता हूँ, देखकर, पढ़कर, सुनकर ऐसा मैं बिल्कुल नहीं करूँगा। आप मेरे सब्सक्राइब फैमिली हैं, जो भी बताऊँगा अच्छी बातें बताऊँगा। मैंने यहाँ पर 1 गिलास पानी डाला है, जिसमें से आधा होने तक उसको पानी को बॉयल करना है। पानी हमारा बॉयल हो चुका है। अब हम 1 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और ध्यान रहे हल्दी पाउडर अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। एक प्लेट लिया है जिसमें मैंने अदरक, दालचीनी, काली मिर्च, लौंग, गुड़, गुड़ खाना हमारे सेहत के लिए बहुत ही लाभदायक होती है। गुड़ खाना बहुत ही ज़रूरी होता है। मैंने ईमानदत्ता लिया है जिसमें मैंने दालचीनी, लौंग और काली मिर्च डाल के इसको अच्छा से कूटूंगा। अब मैं काढ़े के अंदर गुड़ डालूंगा। गुड़ डालने के बाद हिलाना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो गुड़ नीचे चिपक जाती है। चिपकना नहीं चाहिए, नहीं तो काढ़ा हमारा ठीक से नहीं बनेगा। फिर ईमानदत्ता के अंदर मैंने जो लौंग, दालचीनी, इलायची डाली है वो उसको अच्छा से कूटूंगा और काढ़े के अंदर डाल देंगे। डालने के बाद हिलाना बहुत ही ज़रूरी है, हिलाते रहना है काढ़े को और ध्यान रहे गुड़ चिपक ना जाए। फिर उसी ईमानदत्ता में मैंने अदरक को कूटा है वो भी मैं डाल दूंगा काढ़े के अंदर। डाल के हिलाना बहुत ही ज़रूरी है। देखिए इस तरीके से हिलाना। और सांदा नमक, थोड़ा सा मैंने सांदा नमक डाला है। जो लोग जिसका फास्ट होता है वो सांदा नमक इस्तेमाल करते हैं, वही नमक डाला है मैंने, सांदा नमक। आप लोगों को पता है कि हल्दी एंटीबायोटिक होती है और काफ़ी रोगों में कारगर होती है। अगर आपको कहीं कच्ची हल्दी मिल जाए तो वो तो बहुत ही रामबाण होती है और आपको काढ़ा पीते ही फ़र्क दिखने लगेगा। आपका गला बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। अगर परिवार में किसी एक को खांसी हो जाए तो धीरे धीरे पूरी फैमिली में फैल जाता है। ये तो एक आम बात है। वायरस नहीं होता है तब भी उपचार बहुत ही ज़रूरी होता है। हमारा काढ़ा बनकर रेडी हो चुका है। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब जरूर करना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।